भगवान कृष्ण को मानता था भगवान कृष्ण की उपासना करते हैं और जब मैंने बड़ी कठिन साधना की उस समय अमृतसर जी दथेजा जी नामदारी पहली बार हमारे आश्रम में आए उन्होंने आकर जब ये कहा कि स्वामी जी आप किसकी उपासना करते हो तो मैंने कहा कि मैं कृष्ण के दर्शन चाहता हूँ उन्होंने कहा तो आप के दर्शन चाहते हैं तो आप एक बार आप सतगुरु जी के दर्शन करने के लिए श्री बैंक साहब में चले गए तो उस समय सचे पातशाह मुझे दिखाया तो मैंने मेरे मन में विचार आया कि हाँ जी आए हैं उस समय मेरा मौन, मौन साधना तो मैंने कहा कि मेरी इतने समय के बाद मौन साधना खत्म होगी आप दोबारा आना तो मुझे ऐसा अंदर से बाहर हो गया कि सत पे मेरे भगवान के लिए बलाने के लिए मुझे फिर वो सर जो आए हैं जो दर्शन दिए हैं उस समय जब मौन की समाप्ति हुई तो 17 फरवरी को सवा चार बजे जब मुझे कमर में लपेट कर बायोल पर बैठकर श्री बैरी साहब के चले तो रात डेढ़ बजे वहां पर पहुंचे श्री बैरी साहब ने तो सचे पातशाह याद रहते सचे पातशाह अपने प्लेट से तीन अंगूर प्रसाद के रूप में मुझे भेंट लिया उस अंगूर को खाने के बाद मेरे जीवन में इतनी बड़ी सुगंधी आई उसकी सुगंधि अभी तक किसी इतर के किसी किसी भी वस्तु के अंदर मुझे सुगंधी ऐसी नहीं मिली और सुबह हम नहीं पाए सुबह उसके बाद ढाई बजे तक हम सच्चे पातशाह जी सतगुरु जी देते हैं मंदिर में तो सच्चे पातशाह की नींद आ गई नींद नहीं भूली उसके बाद सवा चार सवा चार बजे मुझे, मुझे जब लेकर गए वहां पर सतगुरु जी के दर्शन के लिए तो मैंने मंदिर में चलते हुए